हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एन टेक्निकल 2.0। दोस्तों कैसे हो? उम्मीद करता हूँ बढ़िया ही होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक फ़ोन की सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ। यदि आपके भी फ़ोन में वॉल्यूम कम है, यदि आप फुल वॉल्यूम करने के बाद भी आपके फ़ोन में जो है वॉल्यूम इंक्रीज़ नहीं होती, जैसे कि मैं फुल वॉल्यूम कर देता हूँ फिर भी मेरे फ़ोन में जो है आवाज़ कम आती, धीमी आवाज़ में चलता है आपका फ़ोन, आप सॉन्ग सुनते हो या कुछ भी वीडियो फिल्म देखते हो तो आपके फ़ोन में बहुत कम आवाज़ आती है। यदि आप भी चाहते हैं कि आपके फ़ोन में बहुत ज़्यादा वॉल्यूम हो जाए, जैसे कि न्यू फ़ोन में रहती है, उस टाइप से आपको भी वॉल्यूम चाहिए, आपका भी स्पीकर रिपेयर हो जाए, तो आप कैसे करें? तो दोस्तों ये वीडियो में पूरा एंड तक बने रहिए। आपको स्टेप बाय स्टेप मैं सारी प्रोसेस बताऊंगा कि आप अपने फ़ोन की वॉल्यूम कैसे बढ़ाएं। यदि आप भी बढ़ाना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। तो आइए बिना किसी देरी की वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत होने वाली है, तो इसके लिए एप्लीकेशन का लिंक मैंने जो अपनी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप वीडियो के टाइटल पर क्लिक करके नीचे से डाउनलोड कर सकते हैं, और चाहो तो आप इसे प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के लिए प्ले स्टोर पर सर्च कर सकते हैं वॉल्यूम। ये वॉल्यूम बूस्टर, ये सेकंड वाला ऐप, ये वाला आप चाहे तो प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ से इसे डाउनलोड करने के बाद सिंपली इसे ओपन कर लेना है। इसे ओपन कर लेता हूँ। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे फर्स्ट वाली जो है ये दो देखने को मिल रही है आपको। तो ये वाली पहली जो है कि ये पूरी 100% हो रही है, आप देख सकते हो। और सेकंड नंबर की जो है बिल्कुल 0 हो रही है ये वाली। तो इसको आपको जो है कितना करना है मैं बता देता हूँ। तो आपको दोस्तों इसको 100% नहीं करना है, सिर्फ आपको इसको जो है 40% तक ही करना है। यदि आप 100% इसे कर देते हैं तो आपके इस फ़ोन के स्पीकर में प्रॉब्लम आ सकती है। तो इसीलिए आपको जो है 40% ही करना है, 40 से ज़्यादा नहीं करना है। 40% कर देने के बाद इसे जो है वेक आ जाना है। वेक आ जाने के बाद आपको मैं एक वीडियो ऑन करके बता देता हूँ कि इसमें कैसे वॉल्यूम जो है इंक्रीज़ हो गई है। तो आप यहाँ पे मैं बता देता हूँ कोई सी भी एक वीडियो। तो जैसे कि मैं ये वाली वीडियो बता देता हूँ। बहुत सिंपल आदमी हूँ भाई, मैं बात मान लेता हूँ। मैं इज्जत दे के बात करता हूँ उनसे जो मुझसे प्यार से बात करे। मतलब मेरे को कोई शौक नहीं मैं किसी से लड़ूं। इस टाइप से आप भी इसकी वॉल्यूम बढ़ा सकते हैं। दोस्तों ये वाला एप्लीकेशन काफ़ी मस्त है, इससे आपका स्पीकर भी रिपेयर हो जाएगा और आपकी आवाज़ भी फ़ोन में यदि क्लियर नहीं आती है, थोड़ा सा बेस क्लियर नहीं है, तो उसका ये एप्लीकेशन से आपके मोबाइल के स्पीकर का बेस भी क्लियर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो में आपको समझ में आ गया होगा। यदि वीडियो में आपको समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।